Hello guys, hope you all are well. This is my first video on YouTube. तो जैसा आपने वीडियो टाइटल में देखा होगा कि आज मैं बात कर रहा हूँ सोफ़ा मेकिंग एंड रिपेयरिंग सर्विसेज के बारे में। आप जानते हैं कि सोफ़ा सेट जो है हमारे ड्राइंग रूम और हमारे कमरे में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कोई भी गेस्ट आता है या कोई फ्रेंड आता है तो सबसे पहले वो एंटर करता है हमारे ड्राइंग रूम में, जहाँ लगे होते हैं हमारे सोफ़ा सेट्स, जो हमें सीटिंग कंफर्ट के साथ साथ ड्राइंग रूम को भी एक अट्रैक्टिव लुक देते हैं। तो रिसेंटली मैंने भी अभी अपने घर के लिए सोफ़ा बनवाया है एंड इट लुक्स एडोरेबल इन माई ड्राइंग रूम एरिया, और ये मुझे मार्केट रेट से बहुत कम में पड़ा है। तो आज मेरे वीडियो बनाने का मोटिव यही है कि मैं इनके इतने अच्छे काम को प्रमोट करूं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो सोफ़े से रिलेटेड कोई काम करवाना चाहते हैं इनसे कांटेक्ट कर पाएँ। इनका कांटेक्ट नंबर मैं वीडियो के एंड में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। एंड थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, एंड फॉर मोर वीडियोज़ प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू, बाय बाय।